सारा, एसी ऑन करना बेटा। डैडी, रम्या के घर में एसी प्रॉब्लम दे रहा था। एक्सचेंज में बार बार नया एसी खरीद रहे हैं, लेकिन हमारे यहाँ नया एसी नहीं खरीदेंगे। हमारे यहाँ तो एवरेस्ट स्टेबलाइजर है ना, वो हमारे एसी को हर वक्त सुरक्षित रखता है। जैसे मम्मी मुन्नी की रक्षा करती है। वर्ल्ड क्लास स्टेबलाइजर की क्वालिटी नई टेक्नोलॉजी को निरंतर पेश करने में है। किसी भी तरह के वोल्टेज फ्लक्चुएशन से अपने घर के उपकरणों को रक्षा करने में है। इसी वजह से वर्ल्ड का नंबर 1 स्टेबलाइजर माना जाता है अपना एवरेस्ट स्टेबलाइजर। एवरेस्ट वोल्टेज स्टेबलाइजर, जैसे माँ मुन्नी की रक्षा करती है। पापा, लेकिन नया एसी हमारे यहाँ कभी नहीं आएगा। एवरेस्ट